हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल योगा युग। मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ, जब मैं अपने क्लाइंट से मैं बात कर रही हूँ, एक जनरल टॉपिक सुनने को मिल रहा है कि लाइक वी हैव कोल्ड, फीवर एंड कफ, राइट? So this is generally, for season change maybe, right? So and I'm seeing also कि like lot of medications are going on, like जैसे antibiotic, anti-allergy, and I don't know, like whatever the medications are, list is long, right? But डू यू नो कि लाइक इसको हम लोग आराम से अपने घर में ट्रीट कर सकते हैं। सिर्फ 2 दिन की ज़रूरत होती है, उससे ज़्यादा नहीं। हाँ, 2 दिन तक आपको शायद रनिंग नोज़ की प्रॉब्लम होगी। आई अंडरस्टैंड दैट, वो थोड़ा सा तकलीफ़ आपको झेलना पड़ेगा, बट आप ये लाइक लिस्ट ऑफ मेडिसिन आपके जो होते हैं ना, उसको अवॉइड कर सकते हो। ट्रस्ट मी, इट वर्क्स। ओके, सो आप जानना चाहोगे ये चीज़ें क्या है जिससे कि हम कोल्ड और रनिंग नोज़ एंड ये कफ से आराम से घर में ही इसको डील कर सके। आइए मैं आपको बताती हूँ। सो जो पहला प्रोसेस है हम लोग के लिए रनिंग नोज़ के लिए करते हैं, वो है क्या? एक्चुअली आप एक बर्तन में ऐसा पानी लेंगे, ओके, इसको गर्म करिए। मेरे पास इनहेलर नहीं है, तो इसीलिए मैं घर में जो अवेलेबल होता है उसको ही लेके करती हूँ, राइट? सो आप इसको कवर करिए, अराउंड 3 to 4 मिनट्स लगेगा, ये बॉयल हो जाएगा, राइट? उसके बाद का प्रोसेस मैं आपको दिखाती हूँ। सो अभी हमारे पास ये गर्म पानी है। एक ये मैंने कार्बल प्लस का कैप्सूल लाई थी, एक ये सिनरिस्ट का। आपके घर में विक्स होगा, मेंथो प्लस होगा, कुछ भी, ओके। नाउ आपको क्या करना है कि एक ब्लैंकेट लेना है, ओके, एंड इसमें आपको ये कार्बल प्लस जो है, इसका जो ऊपरी हिस्सा होता है उसको छोटा सा काट के इसको आराम से इसमें डाल देना है और फटाफट कवर कर लेना है। नाउ ये ब्लैंकेट को आप ऐसे ओपन करो और खुद को कवर कर लो ऐसे, ओके। सो ब्लैंकेट के अंदर आपको ये धीरे धीरे करके ऐसे खोलना है, थोड़ा सा आपको भांप लेना है, फिर से इसको बंद कर लेना है, फिर से खोलना है, फिर से भांप लेना है और फिर से कवर कर लेना है। ऐसा आप 3 to 4 मिनट्स ट्राई करिए एंड कोशिश करिए इसको दिन में 3 बार। फर्स्ट डे आपको 3 बार करना है, सेकेंड डे 3 बार करना है, ओके। 3 टाइम्स करते हैं तो आई एम श्योर थर्ड डे को आपका जो रनिंग नोज है वो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि आपको सच में फ़ायदा हुआ या नहीं, राइट? तो हम लोग नेक्स्ट क्या करने वाले हैं, करेक्ट? तो ये हो गया रनिंग नोज़ के लिए। हम नेक्स्ट क्या करेंगे, अगर हम लोग को कफ है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, काढ़ा प्रिपेयर करेंगे, राइट? सो रनिंग नोज़ के साथ अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है, देन आपको मैं एक काढ़ा बताती हूँ जिसको एक्चुअली आप पी सकते हो, ओके। सो एक बर्तन में ऐसा 1 लीटर अराउंड पानी लीजिए। एक प्लेट में मैंने यहाँ पे कुछ बे लीव्स रखा हुआ है, एक टुकड़ा अदरक का, कुछ एक्चुअली काली मिर्च, ओके, एंड ये कुछ मिश्रीज, पाम कैंडीज़, राइट? ये नॉर्मल कैंडीज़ नहीं है, पाम कैंडीज़ है। सो इसको क्या करना है, आप पहले इसको जो बर्तन में पानी है उसको आप गैस ऑन कर दीजिए, राइट? बे लीव्स को डाल दीजिए इसमें। नाउ ये जो पाम कैंडीज़ मैंने रखा हुआ है, मिश्री, इसको डाल देते हैं। ये अदरक को और ये जो काली मिर्च है इसको हम लोग कूट के डालेंगे। सो कूट लीजिए पहले, राइट, और इसको डाल दीजिए, राइट? वैसे ही आपको ये काली मिर्च को कूटना है अच्छी तरह से एंड इसको डाल देना, राइट? ना इसको आप कवर कर लीजिए, ओके। सो ये अराउंड 5 मिनट्स में आपका ये काढ़ा तैयार हो जाएगा। तो ये जब रेडी हो जाएगा तो आप इसको छान के एक टेम्परेचर कंट्रोल वाटर बॉटल में भर के रख लीजिए। तो जैसे चाय पीते हैं आप डेली, ओके, दिन में इसको 3 से 4 बार ट्राई करिए पीने की, और 2-3 दिन तक अवॉइड करिए नॉर्मल टेम्परेचर में जो पानी होता है उसको पीने के लिए, राइट? ल्यूकवार्म वाटर में थोड़ा सा टेम्परेचर ज़्यादा होगा, लाइक ल्यूकवार्म वाटर आप पीने की कोशिश करिए 2 दिन तक। आई एम श्योर आपको थर्ड डे में कफ का प्रॉब्लम इतना
पता नहीं चलेगा, राइट? ओके, ट्राई करके देखिए। तो सबसे लास्ट चीज़ जो आपको अगर सोर थ्रोट की प्रॉब्लम हो तो ना एक कप में थोड़ा सा गर्म पानी डालिए, उसके साथ ये मैंने फिटकिरी रखा हुआ है। ओके, फिटकिरी आलम जो आपके फार्मेसी में कहीं पे भी मिल जाता है, तो इसको डाल दीजिए। ओके, एक स्पून लीजिए, इसको थोड़ा सा ऐसे घोल लीजिए फ्यू सेकेंड्स के लिए, राइट? सो देन ये फिटकिरी को आप निकाल लीजिए। ओके, एंड देन ये पानी को आप गार्गल करिए। इसको भी 2 से 3 बार आप दिन में करने की कोशिश करिए। सो अगर आपके घर में बच्चे हैं एंड उनको भी रनिंग नोज़ का एंड नोज़ ब्लॉक का प्रॉब्लम रहता है, तो मैंने यहाँ पे एक रखा हुआ है डिफ्यूज़र, तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल लीजिए। नाउ एक कार्बल प्लस एक कैप्सूल आप उसको काट के इसमें डाल लीजिए, राइट? नाउ इसमें मैं 2 बूंद यूकलिप्टस का ऑयल एक रखा हुआ है, उसको भी डाल देती हूँ। सो उसके बाद ये इसको ऑन कर लीजिए। सो अपने सारे विंडोज़ को बंद कर लीजिए और एक रूम में बैठ जाइए, ठीक है, बच्चों के साथ। तो देखिएगा उनको बहुत रिलीफ मिलता है अगर उनका एक्चुअली नोज़ ब्लॉक है, राइट? ट्राई करिए। सो आपको ये जो सारी चीज़ें मैंने बताई कोल्ड एंड कफ सोर थ्रोट के लिए करने के लिए, प्लीज़ इसको ट्राई करिए। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको इससे राहत मिला या नहीं। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेके आऊँ, देन प्लीज़ मेरे को कमेंट बॉक्स में वो भी लिख के बताइए। नाउ प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, क्योंकि आपको पता है वेदर चेंज की वजह से सभी को इशू होता है, राइट? रनिंग नोज़ का हो या फिर आपका कफ का हो एंड सोर थ्रोट का, ठीक है? उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच।